हेलो दोस्तों, काव्य मेडिसिन में स्वागत है। मैं आज लेके आ चुका हूँ सूखी खांसी के लिए बहुत ही बढ़िया ये सिरप है। शुगर फ्री है, जिसका शुगर है उसके लिए भी है, बहुत ही बढ़िया है, इसको यूज़ करिए। और जकड़न है, सीने में दर्द है, एलर्जी हो गया है, खांसते खांसते सीने में दर्द हो रहा है, या बहुत पुराना खांसी है, उसके लिए बहुत ही बढ़िया ये सिरप है। यूज करने का तरीका सुबह दोपहर शाम 3 टाइम यूज करिए, बहुत ही बढ़िया काम करता है। इसका MRP तक का बात करें तो 154 रुपया पड़ेगा और इसको ले सकते हैं आप, बहुत बढ़िया है।